आके अपनाया पर आती हुई और इनकी फाइट जेनेसिस के साथ और पिस्टल से स्काउट ने यहाँ पर एक प्लेयर को नॉक करा है। फिनिश भी करेंगे, पहला फिनिश पॉइंट आता हुआ, कोई प्लेयर नहीं गवाया, ये एक दिखा देंगे। और खासकर हमारे साथ मायावी है तो फिर पॉइंट्स टेबल भी आते हुए मैच स्टैंडिंग आ चुकी है। मायावी दिखा दो, बता दो। ऐसे तो नहीं बोलता बट ओरंगुटान गेमिंग 25 पॉइंट्स इस मैच से निकाली और ओवरऑल स्टैंडिंग्स बहुत ज्यादा करीब। मैच नंबर 30 और अब फाइनल स्टैंडिंग्स हमारी कौन सी टीम्स ग्रैंड फाइनल्स में एंट्री ले रही है। तो दोस्तों 8-बिट के चाहने वालों 160 पॉइंट के साथ टीम 8-बिट क्वालिफाई करती हुई ग्रैंड फाइनल में। और आजकल की सारी टीम्स अपने को एंटिटी समझती है, लेकिन सिर्फ एंटिटी एक है 157 पॉइंट के साथ जो क्वालिफाई करके जा रही है। चैंपियंस बन सकते हैं बड़े इस पेज पे ग्लैडिएटर स्पोर्ट्स 128, 123 केमिन स्पोर्ट्स के पास, रेवेनेंट के पास 121 टीम सोल, जेनेसिस स्पोर्ट्स 115, 110 ब्लाइंड, टीम एक्सपार्क 108, 105 ओआर स्पोर्ट्स। चैन की सांस ओआर स्पोर्ट्स ने यहां पर ली है। डाल लेते हैं 17वें पायदान पे ओजी 97 पॉइंट के साथ